अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसे कि रमज़ान शुरू हो गया तो नई मशीनें लेके हाज़िर हुआ हूँ। लाट का माल आ चुका है। जो भाई ऑनलाइन सिलाई मशीन ख़रीदना चाहता है और इनकी प्राइस जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दें यार, वीडियो को लाइक कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। जो भाई ऑनलाइन सिलाई मशीन जैक जो आपको नज़र आ रही है, ये मुकम्मल मशीन आपको 39,000 की मिल जाएगी। ख़रीदना चाहता है सीरियसली वो रब्ता कर सकता है। इसके अलावा पीछे जैक आपको नज़र आ रही है, बॉडी पंच के अंदर है, वो आपको 45,000 की मिल जाएगी। इसके अलावा मेरे पास रेके की काली सेकंड हैंड मशीन पड़ी हुई है, ये आपको 8,000 की मिल जाएगी। जो भाई ख़रीदना चाहता है सीरियसली वो रब्ता कर सकता है। इसके अलावा जो कि DDL 8700 पड़ी हुई है, ये आपको 40,000 की मुकम्मल मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।